नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूँ सीमा प्रिया और सीमा प्रिया रियल ब्लॉग चैनल में आपको बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके सामने आई हूँ क्योंकि मैं सोच रही थी ये जो हमारा रेफ्रिजरेटर है इसको मैं साफ़ करूँगी। ठीक है, इसको मैं साफ़ करूँगी। पूरा 1 हफ्ता हो चुका है साफ़ नहीं हुआ है। और कल यानी कल 2 बजे अमावस्या लग रहे हैं। तो जो लोग अपना विधवा हो चुके हैं वो लोग ये अमावस्या उसको पालन करते हैं। तो पालन करने के लिए वो लोग तो कुछ मांस या कुछ भी नहीं खाते, सिर्फ फल जो है वो खाते हैं। फल या मिठाई, उसको क्या बोलते हैं, शायद उसको बोलते हैं चीरा। ठीक है, चीरा बोलते हैं या फ्लैटेड राइस। तो वो सब खाते हैं दही के साथ। तो वो रखने के लिए रेफ्रिजरेटर को हमको साफ़ करना पड़ेगा क्योंकि हम इस वाला जो पोर्शन है, इसको हम आँस रखते हैं। हाँ, मांस रखते हैं, मछली मांस रखते हैं। और ये वाला जो पोर्शन है इसको हम खाना वगैरह, सब्जी, फल ये सब रखते हैं। तो पहले हम इस चीज़ को निकाल लेंगे। ये जो भी चीज़ है हम इसको निकाल लेंगे। ठीक है, तो निकलने के बाद हम इसको साफ़ करेंगे। तो मेरे साथ जुड़े रहिए। ठीक है, पहले हम इस चीज़ को निकाल लेते हैं। तो मैंने सोचा आपके सामने ही क्यों ना करूं। हमारे नॉन स्लीप वाला मैट्रेस नहीं है तो इसलिए मैं ये प्लास्टिक बिछाती हूँ। तो मैंने ये भीगा हुआ कॉटन का कपड़ा लिया है। ये सफ़ेद वाला है, कलर वाला मैंने नहीं लिया है क्योंकि कलर वाला लेने से वो कलर अगर छूट जाए तो ये सफ़ेद वाला जो एरिया है वो और भी गंदा हो जाएगा, इसीलिए। और मैं ये हैंड वॉश है, ये सेवलॉन का हैंड वॉश है, मैं ये लूँगी। और लेने के बाद हम इस एरिया को साफ़ करेंगे इसी तरह। इसी तरह करके हम साफ़ करेंगे। इसी तरह करके हम साफ़ करेंगे। हफ्ते में मैं एक बार करती हूँ। कोई दिन मेरा मैंने निर्धारण नहीं किया है कि इसी दिन मैं करूँगी, क्योंकि अगर वो दिन मैंने निर्धारण किया है और वो दिन मैं नहीं कर पाई तो मेरी सर के ऊपर एक ना जाने क्यों मेरा सर दर्द शुरू हो जाता है। अगर मैं नहीं कर पाई, अगर मैं सोचा कि हाँ ठीक है आज रेफ्रिजरेटर को साफ़ करेंगे, लेकिन कोई कारण से हम नहीं कर पाए तो मेरा सर दर्द होना शुरू हो जाता है। इसलिए हफ्ते में कोई भी दिन हम ये कर लेते हैं। बस ज़्यादा गंदा नहीं है, इसीलिए इसको साफ करने में सुविधा है। अगर महीने में एक बार करूँ तो ज़्यादा गंदा हो जाता है और साफ सुथरा करने में बहुत ही दिक्कत आती है। ये एक बार मैं कॉटन की कपड़ा और धुल कर आ गई और फिर से एक बार साफ कर दूंगी। जैसे मैंने हैंड सोप इसमें लगा कर किया है उसी तरह हम इसको और एक बार साफ कर। एक बार मैं इस कॉटन के कपड़े को मैंने धो लिया है, अच्छी तरह गीला कर लिया है। और ये हैंड सोप, सैवलॉन का हैंड सोप फिर हम लेंगे और लेकर हम इसको साफ करेंगे। ये पार्ट हम नहीं खोलेंगे। मैं 2 महीने छोड़ के, कभी कभी 1 महीना छोड़ के ये पार्ट को मैं खोल के बाथरूम में ले जाकर हम साफ करते हैं, लेकिन अभी तो फिलहाल मैं ऐसे ही इंस्टेंट करूँगी। हफ्ते में एक बार करने से ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ता है। हफ्ते में एक बार करने से ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ता है, नहीं तो बहुत मेहनत करना पड़ता है। ये थोड़ा थोड़ा सा पूरा रहता है, तो खाने का जो पूरा है वो पूरा रहता है। अच्छी तरह पोंछ लूँगी।
इसको खोलकर भी हम करेंगे। ये सब इसको हम खोल लेंगे। ये जो एरिया है हमने खोल लिया है, ये इस बक्स को। देखिए आप, ये देखिए, ये देखिए। ये देखिए मैंने कर लिया है। और मैं फिर एक बार ये सब जो कपड़ा है, कटन का कपड़ा, मैं धो लूंगी। फिर एक बार धो लूंगी और फिर एक बार पोंछ लूंगी। आप देख सकते हो ज़्यादा गंदा नहीं हुआ है। और ये जैसा मैं यहाँ पे शिफ्ट कर दूंगी, तो शिफ्ट करने से पहले क्या होता है, इसमें हम मैट डालेंगे, लेकिन मैट को हमने धुलने के लिए दिया है, तो फिलहाल अभी मैं वो चीज़ यहाँ पे नहीं शिफ्ट करूँगी। तो अभी आप देख सकते हो, ये देखिए पूरा, ये देखिए दरवाज़ा का जो एरिया है, ये देखिए साफ़ है, ये देखिए साफ़ है, ये देखिए साफ़ है। अभी मुझे क्या करना है, ये जो मांस रहता है, मांस मछली जो रहता है, पहले ये यहाँ पे जो चीज़ रखा हुआ है, इस चीज़ को हम हटा लेंगे। आइस जमते हैं, दही जमते हैं, ये आइस है, आइस जमते हैं, दही जमते हैं, इसको मैं नहीं निकालूंगी, ये मूवेबल है, हम इसको हटा सकते हैं। बस हटा लिया है, यहाँ से एकदम खाली कर दिया है। अब मैं इसको साफ़ करूँगी। और इसमें कुछ भी नहीं है, लेकिन कभी कभी इसमें दही भी रखते हैं, दही दूध रखते हैं, तो अब हम इसको साफ़ करेंगे। और इस बार भी मैं ये सैवलॉन जो है, सैवलॉन को मैं गीला कर लिया है, उस कटन को कपड़े को अच्छी तरह धोकर मैं गीला कर लिया है, और सैवलॉन को मैं डालूंगी इसमें। और यहाँ पे ये जो है, पहले मैं इस सफ़ेद दीवार को मैं पोंछ लूँगी, क्योंकि ये मांस और मछली रहते हैं, तो इसमें थोड़ा सा गंदा हो गया है, इसको मैं बाद में करूँगी, पहले मैं इसको करूँगी। जो हेयर वॉश करने वाले जो डाव शैम्पू है, वही जो सैशे में आती है, वही शैम्पू मैं टैप टैप करके लगा चुकी हूँ फ्रिज के जो ये बॉडी है उसके ऊपर। और जो हम कॉटन रहता है, वो ज़्यादा से कॉटन को मैंने हाथ में लेकर अच्छी तरह रगड़ रगड़ के मैंने पोंछ रही हूँ। जितना हमारे हाथ में ज़ोर है, उतना ज़ोर से हम रगड़ रही हूँ।